नमस्कार दोस्तों। आज हम आपके लिए एक और इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं जिसमें हम देखेंगे कि क्रिएटिव की ओल्ड 2.1 ये स्पीकर सिस्टम कैसे इसको रिपेयर करते हैं अगर कोई प्रॉब्लम आ जाए। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, ये इसका मेन यूनिट है, ये इसका सबवूफर है। और इसका मेरा जो प्रॉब्लम है, इसकी ये जो बास वाली जो नॉब है ये ख़राब हो चुकी है। ये इसका जो पोटेंशियोमीटर है अंदर से ख़राब हो चुका है, जिसके वजह से इसकी आवाज़ जो है सही नहीं आती है। ये जो कनेक्शन सही से नहीं होता है, इसके वजह से इसकी आवाज़ जो है किरकिराती है। तो अभी इसको हम देखेंगे कैसे खोलते हैं और कैसे इसको रिपेयर करेंगे। ठीक है, तो अभी इसमें ये जैसा कि आप देख रहे हैं, ये कम्प्लीटली चारों तरफ से सील्ड है। ये भी इसको खोलने का केवल यही जगह है, यही 4 स्क्रू है, यहीं से खुलेंगे। स्पीकर आप इधर से खोल सकते हैं, लेकिन ये जो है ये काफ़ी टाइट फिट किया हुआ है, ग्लू किया हुआ है। तो इधर से ना ही खोले तो अच्छा है, आगे से इसको हम पीछे से ही खोलेंगे। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। ये देखिए, ये 4 हेड स्क्रू है, 4 स्क्रू ऐसे करके आप खोल लीजिए। ठीक है दोस्तों, ये स्क्रू मैंने निकाल लिया है और अभी मैं इसको बाहर निकालता हूँ। तो जब ये आप इसको बाहर निकालोगे तो ये देखोगे यहाँ पे एक ये जो रेड और ब्लैक कलर की वायर है। ओके, तो ये जो रेड और ब्लैक कलर की वायर है, एक सेकेंड दिखाता हूँ मैं। ये रेड और ब्लैक कलर की जो वायर दिख रही है, ये मेन वूफर का वायर है जो कि वूफर से कनेक्टेड है। अब इसे आप जब तक नहीं निकालेंगे तब तक ये आपको सर्किट बाहर नहीं आएगी, क्योंकि ये इसकी वायर की लेंथ उतनी नहीं है जिससे कि ये सर्किट बाहर आ सके। तो इसे निकालने के लिए पहले हम इस वायर को, ये वायर भी ग्लू किया हुआ है। तो जैसा कि दिख रहा है आपको, येलो कलर का ग्लू दिख रहा हुआ है। उस ग्लू से इस वायर को हटा करके पीछे से इस तरफ से डिसोल्डर करेंगे। डिसोल्डर करने के बाद ये बाहर आ जाएगा और अभी हम देखेंगे। तो जैसा कि दोस्तों आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ पे मैंने ये और ये दोनों जो वायर ऊपर के कनेक्टेड थे, यहाँ से मैंने इसे डिसोल्डर कर दिया है। अब ये जो है, ये सर्किट आसानी से मेरा यूँ बाहर आ गया। देखिए, ये है इसका सर्किट। और ये है इसका पोटेंशियोमीटर ऊपर वाला, जिसे मैं अभी इसे निकाल करके इसे चेंज करूँगा। और ये इसका अंदर है, ये देखिए, ये वो वायर है जो मैंने डिसोल्डर किया है। ठीक है, ये वूफर का वायर है। ठीक है, अभी मेरा वूफर सही है, तो मैं वूफर नहीं निकाल रहा हूँ। वूफर निकालने की ज़रूरत नहीं है, तो आगे से मैं डिस्टर्ब नहीं करूँगा। ओके, थैंक यू दोस्तों। वीडियो के लिए लाइक ज़रूर करिएगा अगर अच्छा लगे तो।